नमस्कार, मैं नेहा और आप देख रहे हैं एसके लाइव, आपका समय आपकी खबर। जिस तरीके से पिछले ठीक कुछ दिन पहले की अगर घटना की अगर हम बात करें, सिलीगुड़ी शहर में सिलीगुड़ी कॉलेज के प्रोफेसर, पॉलिटिकल साइंस के प्रोफेसर अमिताभ कांजीलाल के नाम पर एक बड़ा सवाल आता है सामने कि एक ऑडियो क्लिप वायरल हो रहा था सोशल मीडिया पर काफ़ी, और उसको लेकर के लेकिन 10,000 रुपये की डिमांड की एक बात कही जा रही थी। और सामने जो नाम आया था वो आया था सिलीगुड़ी कॉलेज के पॉलिटिकल साइंस के प्रोफेसर अमिताभ कांजीलाल का। और उसके बाद लेकिन जितने भी छात्र संगठन के छात्र नेता है, छात्रगण है, उन सभी ने लेकिन धरना प्रदर्शन किया था, विरोध प्रदर्शन किया था। उसके बाद लेकिन दार्जिलिंग जिला तृणमूल कांग्रेस के अध्यक्ष रंजन सरकार ने खुद रजिस्ट्रार ऑफिस जाकर के एनबीयू में उन्हें डेपुटेशन दिया था, और इस बात की कड़ी शब्दों में निंदा करते हुए उन्होंने इसकी सफाई भी उन्होंने कहा था कि इस चीज को लेकर के इसकी कड़ी से कड़ी कार्रवाई की जाए और जो भी दंड दिया जाना चाहिए संविधान के अनुसार वो लेकिन उन्हें देना पड़ेगा। और आज लेकिन फिर से एक बार छात्र परिषद के जितने भी छात्र युवा नेतागण हैं, छात्रगण हैं, उन लोगों ने एनबीयू में जाकर रजिस्ट्रार ऑफिस के ठीक बाहर धरने पर बैठे और प्रोफेसर अमिताभ कांजीलाल का उन्होंने पुतला भी फूंका। तो वो सब तस्वीरें जो है वो सबसे पहले आप देखिए। और इसी के साथ लेकिन हम आपको बता दें कि ये स्थिति तो वो देखी ही गई। और इसके साथ जितने भी हम अगर बात करें शिक्षा जगत की बात करें, तो शिक्षा एक ऐसी चीज है जिसे लोग अर्जित करते हैं, ये रुपयों से नहीं खरीदा जा सकता। इसके साथ ही साथ लेकिन आज पर्यटन मंत्री गौतम देव ने भी बातचीत किया हमारे संवाददाता ने उनसे, और उन्होंने क्या कुछ कहा वो सुनिए, उसके बाद आगे की सारी बातें हम आपको दिखाते हैं। एक्सट्रा सुविधाओ नहीं, कारो प्रति को एक्सट्रा सपोर्टो नहीं, सबटा सार्फेस विश्वविद्यालय आईन, कलेजे आईन, शिक्षा दफ्तर आईन, से अनुजाई जा व्यवस्था न्यवस्था है। एर आगे अनेकगुलो विषय ये अध्यापक बिुदे अभिजोग विभिन्न विषय सबाई जाने शिलीगुड़ी मानुष, किंतु से अभिजोग लिपिबद्ध है देखे खूब एक बड़ किसु व्यवस्था হয়তো নেওয়া হয়নি। এবার এই ক্ষেত্রে কলেজ কর্তৃপক্ষ, বিশ্ববিদ্যালয় কর্তৃপক্ষ এবং আমি শুনেছি যে কিছু এফআইআর হয়েছে, সব মিলে যে ব্যবস্থা নেওয়া সে ব্যবস্থা নেওয়া হবে। এর মধ্যে আমার কিছু বক্তব্য, শিক্ষাক্ষেত্রে দুর্নীতি বলে অশোক দা একটা শিক্ষামন্ত্রীকে চিঠি করেছিলেন, সেক্ষেত্রে এটা বললো, আপনারা কি জানাবেন শিক্ষামন্ত্রীকে কিছু জানাবেন এই বিষয়টা নিয়ে? আরে অশোক বচ্চা তো দলেরই তো লোক, হ্যাঁ তো অশোক বচ্চাকে নিয়েই ঘুরে বেড়ায়, তো এইসব কি কথা? উনি যাকে নিয়ে ঘুরে বেড়াচ্ছেন তাকে তো আগে শিক্ষিত করুক, তার মরালিটি ঠিক করুক। আমি এসব নিয়ে বেশি কিছু বলতে চাই না, এটা আইনের পথে আইন করবে শিক্ষা দপ্তর। আমি দেখি না দেশের অশোকবাবু এখানে কোনো আমাদের মরাল প্রিন্সিপাল সেট করা কিছু না। দয়া করে আপনার রঞ্জন সরকারকে জিজ্ঞেস করবেন, অশোকবাবুর ব্যাপারগুলো বলবে। আমি 7 দিন বাইরে ছিলাম, সরকারি প্রোগ্রাম, অ্যাসেম্বলি, ক্যাবিনেট, সুন্দরবন, বিভিন্ন জায়গাতে আমি গভর্নমেন্ট প্রোগ্রাম, অসাংবিধানিক কথা, হ্যাঁ এটা কোনো কুস্তির লড়াই না, এটা ওনার বোঝা উচিত ওনার শক্তিটা কতখানি। উনি রাজ্য সরকারের প্রতিনিধি এখন, উনি কিন্তু নির্বাচিত নন, নির্বাচিত যখন হয় তখন তার সাংবিধানিক ক্ষমতাটা একটু অন্যরকম থাকে। এটা একটা মনোনীত বোর্ড, সেই বোর্ডে তিনি রাজ্য সরকারের প্রতিনিধিত্ব করছেন। উনি আমাদের আপত্তির মূল কারণটাই ছিল জায়গা নিতে হলে রাজ্য সরকারের কাছে চিঠি দিয়ে পারমিশন নেওয়া উচিত। উনি চিঠি না দিয়ে প্রথমে এয়ারবির সামনে জোর করে করতে গেছিল, সেখানে পর্যটন দপ্তরও শহরের কথা চিন্তা করে প্রস্তাব দিয়েছিল, কিন্তু ওইখানে কিছু প্ল্যানিং আছে দেখে পারমিশন দেয়নি, কাউকেই পারমিশন দেওয়া হয়নি রাজ্য সরকার থেকে। পরবর্তীকালে উনি পোস্ট অফিসের সামনে যেটা করলেন সেটাও তিনি কাজ শুরু করে দিলেন পারমিশন ছাড়া। পরে উনি পারমিশনের জন্য বলছেন, এবং যেদিন বিধানসভা চলছিল সেদিন তিনি অরূপ বিশ্বাস পূর্তমন্ত্রী তার সাথে তার যে বিধানসভার অফিস সেখানে গিয়ে উনি কথা বলেছেন, মাননীয় মুখ্যমন্ত্রী বলেছেন আমাকে যে ববি হাকিম এবং অরূপের সাথে, অরূপ বিশ্বাসের সঙ্গে কথা বলে এই ব্যাপারে সিদ্ধান্ত দিয়ে জানাতে, আমরা আমাদের সিদ্ধান্ত জানিয়ে দিয়েছি।
আশা করি যে পারমিশনটা উনি এর মধ্যে পেয়ে গেছেন বা পাবেন। দু তারিখে এটা উদ্বোধন যদি হয় তাহলে ফিরাজ হাকিমের আসার কথা আছে পুরো এবং নগর উন্নয়ন দপ্তরের মন্ত্রী। এই বিষয় নিয়ে আমরা কাউকে রাজনীতি করার কোনো সুযোগ দিই না, এখানে তো হওয়ার কথা। तो आप सुन रहे थे राज्य के पर्यटन मंत्री गौतम देव की बातें, जहां पर उन्होंने साफ साफ सीधे तरीके से आरोप लगाया है नगर निगम के प्रशासनिक मंडली के जो अध्यक्ष है, जो चेयरपर्सन है अशोक नारायण, अशोक भट्टाचार्य जी पर, जहां पर उन्होंने कहा है कि वो उनके ही आदमी है, वो उन्हीं के साथ घूमते थे। सबसे बड़ी बात यह है कि उनकी भी पार्टी की एक नाम बदनाम हो रही है। अमिताभ कांजीलाल जो प्रोफेसर है सिलीगुड़ी कॉलेज के, जो 10,000 रुपये उन्होंने मांग की थी और उक्त छात्रा को भी, लेकिन एक कहीं ना कहीं शाबाशी देने वाली ये बात है क्योंकि उन्होंने अपनी आवाज़ को बुलंद किया है और तब जा करके आज ये बात सबके सामने आई हुई है। अगर भ्रष्टाचार इसी तरीके से चलता रहेगा, अगर पैसों से ही अगर डिग्रियों को बेचा जाएगा, अगर डिग्रियों की इस तरीके से खरीद बेच होने लग जाएगी, तो आने वाले समय में बच्चे क्या पढ़ेंगे और देश किस तरीके से उन्नति होगी। हम आपको दिखाते हैं आज एनबीयू की कुछ तस्वीरें जहां पर अमिताभ कांजीलाल की पुतले को भी फूंका गया है। और इस विषय को लेकर के जो टीएमसीपी के छात्र नेतागण है उनका क्या कहना है वो आप सुनिए। शिक्षक समाज लज्जा अमिताभ कांजीलाल, हमें जानी एक छात्री का 10,000 टाका दाबी करें, से ऑडियो टेप इतिमदे सब जगह हमें देखते पे। अमिताभ कांजीलाल ये शिक्षा क्षेत्र जो दुर्नीति उनार मतन एक जन अध्यापक हमें शिक्षा समाज के कालीमालिप्त कर ऑडियो टीपे सुनते पे उत्तरबंग विश्वविद्यालय नाम बार बार उच्चारित हमारे आज के दाबी उत्तरबंग विश्वविद्यालय एक इंटरनल तदंत कमिटी जाते उनारा गठन करें, कारण उत्तरबंग विश्वविद्यालय जेहेतु नाम बार बार एसे सेहेतु उत्तरबंग विश्वविद्यालय नाम एक कालो दाग अपना मन कर पड़े से क्लियरिफायर जो हमारा भाइस चैंसलर सर का रेजिस्ट्रार मार्फत दाबी जानब जो यार एक तदंत कमिटी गड़ा होक छाड़ा अध्यापक के बहिष्कार करते दुटो दाबी के सामने रेखे आज के अवस्थान कर्मसूची उनार बक्तव्य अनुसारे किछु कंट्रोलर ब्रांचर कथा बार बार यूनिवर्सिटी कर्मचारी कथा बार बार बला हयेछे जेहेतु परीक्षा संक्रांत ब्यापारटा कंट्रोलर ब्रांचे थाके आमरा जानी जे सीपीएम एर बहु लोक आछे एखोनो उनादेर साथे कन्टैक्ट करा अवश्यई सेइजोन्नो आमादेर दाबी जेहेतु यूनिवर्सिटीर नाम बार बार करे एसेछे सेहेतु यूनिवर्सिटी एकटा इंटरनल तदन्त कमिटी गठन करुक। एखाने প্রাক্তন পুরমন্ত্রী অশোক ভট্টাচার্য, এখন যিনি মেয়র ছিলেন, এখন
ওনার বাড়ির আত্মীয় সিপিএম এর প্রচুর আত্মীয় এখানে চাকরি করেন। আমরা জানি যে নিয়োগ কিভাবে হয়েছে আমরা সকলে জানি, সেই নিয়োগে এখনো তাদের যে সিপিএম বন্ডিং থাকবে সরকারে। আমরা এখন সেভাবে বিগত 9 বছর ধরে কোন রকমের দুর্নীতি সেভাবে বড় আসেনি, কিন্তু এরা ভিতরে ভিতরে সেই যে জটটা এখনো কিন্তু কাটিয়ে উঠেনি, ওনার কথার মাধ্যমে আমরা বুঝতে পারছি। তাই तो ये जो स्थिति है उसको लेकर के, लेकिन पूरे सिलीगुड़ी में नहीं पूरे उत्तर बंगाल में एक शर्मनाक घटना आप देख रहे हैं, जहां पर सिलीगुड़ी के एक प्रतिष्ठित कॉलेज के प्रोफेसर जिनका नाम आज उछाला जा रहा है, जो सामने आ रहा है अमिताभ कांजीलाल और उनका पुतला भी फूंका गया एनबीयू में, ये आप तस्वीरें देख रहे थे। और इसकी जो आगे की कार्रवाई होगी उसकी लगातार रिपोर्ट्स अपडेट्स हम आप तक पहुंचाते रहेंगे। तब तक आप देखते रहिए एसके लाइव।